हाँ। कहाँ पर हो? घर पर हूँ। मिक्सी चलाओ। हेलो। हाँ। कहाँ पर हो? यार घर पर हूँ यार, तुम वहाँ मैं के गई हूँ, वहाँ मजे करो, मेरे पे क्यों शक कर रही हो? मिक्सी चलाओ। मम्मी आ गई। बेटा तेरे पापा कहाँ हैं? पता नहीं 3 दिन से मिक्सी लेकर घूम रहे हैं कहीं।